दोस्तों एक ऐसा इंसान जिसने अपनी उंगलियों को लगातार मतलब कि 60 सालों तक चटकाई, जिसके बाद इसके साथ जो हुआ उससे देखकर आपके होश उड़ने वाले हैं। यही अमेरिका में रहने वाले डॉक्टर डोनाल्ड बचपन में जब अपनी उंगलियां फोड़ते थे तब इसकी माँ इसको बहुत डांटती थी और हमेशा कहती थी कि उंगलियां हमें नहीं फोड़ना चाहिए, नहीं तो तुम्हारा हाथ खराब हो जाएगा। लेकिन जब ये बड़ा हुआ और पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गया तो अपनी माँ को गलत प्रूफ करने के लिए ये एक्सपेरिमेंट करने में लग गया कि क्या उंगली फोड़ने में हाथ खराब हो जाता है। तो फिर क्या उसने एक हाथ से उंगली फोड़ना शुरू कर दिया और एक हाथ को कुछ नहीं किया। ये लगभग 60 सालों तक ये एक हाथ की उंगलियां फोड़ता रहा, लेकिन इसको क्या पता था कि इसके साथ जो होगा उसे देखकर पूरी दुनिया की आंखें खुल जाएंगी। जब 60 सालों बाद इसने अपने हाथों का एक्सरे किया तो देखकर इसके भी होश उड़ गए, क्योंकि जिस हाथ की ये उंगलियां नहीं फोड़ते थे वो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन जिस हाथ की उंगलियां ये रोज फोड़ते थे वो भी एकदम नॉर्मल ही थी।